अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अशफाक हुसैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। इस वक्त शाम का टाइम है और मैं जो है ना वो हल्की फुल्की वॉक के लिए बांध की तरफ जा रहा हूं। तो चंद दिन पहले मैंने आपको ये मूंजी की फसल दिखाई थी जो कि उस वक्त लग रही थी। अब ये माशाल्लाह देखें फसल जो है वो काफ़ी बड़ी हो चुकी है। तो किसान भाइयों ने इस फसल से जो है ना वो काफ़ी उम्मीदें लगा के रखी होती हैं। उनका मुस्तकबिल जो है वो इसी फसल से मंसूब होता है। दिल में बुग़्ज़ फ़ातिमा, ज़ुबां पे मुस्तफ़ा मुस्तफ़ा। दिल में बुग़्ज़ फ़ातिमा, ज़ुबां पे मुस्तफ़ा मुस्तफ़ा। हज़ार सजदों को खा जाएगी एक शिकायत बतूल की। पाकिस्तानी क्रिकेट टीम की हालत वेख के ना बहुत दुख ते बहुत अफसोस होया। जिस तरह कहते हैं खोते नूं की पता गुलकंद की हुंदा, इस तरह पाकिस्तानी क्रिकेट टीम नूं भी कोई पता नहीं कि क्रिकेट की हुंदी है। मैं तो इन्हां नूं यही मशवरा देवांगा कि मैच की बजाय 12 नाल जंग ही रख लिया किता करन। खैर इस मामले ज़्यादा गल्लां करन दी लोड़ नहीं हैगी। असीं इकल्ले मैच नहीं हारे, साडे नाल सऊदी अरब भी हारिया वा। नाज़रीन, इस वक्त मैं वॉक करते करते वहाँ पे आ चुका हूँ जहाँ पे कोई 15 से 20 दिन पहले जो है ना वो शदीद किस्म का सैलाब आया था। मेरे पीछे आप देख सकते हैं, ये सैलाबी इलाके में मैं आ चुका हूँ। सैलाब तो गुजर चुका है लेकिन अपने जो है ना वो अनमिट निशान जो है वो छोड़ के गया है, जो कि निशान कभी भी जो है वो फिलअप नहीं होंगे। तो इस फ्लड के ये देखें जो है तबाहकारियाँ मैं आपको दिखा रहा हूँ। जी नाज़रीन, ये देखें मैं आपको सैलाब की जो है वो तबाहकारियाँ दिखा रहा था। तो ये बंद से नीचे जो है वो शाख की तरफ जाने के लिए एक रैंप बनाया हुआ था गवर्नमेंट की तरफ से, लेकिन इतना शदीद किस्म का सैलाब था कि ये देखें जो है रैंप जो है बिल्कुल टूट चुका है। यहाँ से गुज़रने का कोई रास्ता बाकी नहीं है। मैं हैरान हूँ कि लोग यहाँ पे जो है वो किस तरह आ जा रहे हैं। और ये देखें जी हर तरफ जो है वो पानी ही पानी यहाँ पे मौजूद है। लोगों को जो है वो बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है अपने जानवरों के लिए, अपने फसलों के लिए। जी नाज़रीन, ये देखें ये लोगों ने जो है ना ये यहाँ पे रैंप तो बिल्कुल टूट चुका है, एक कड़ा जिसको हम बोलते हैं, और इस कड़ा के ज़रिए ये नशेबी इलाका जो है वो यहाँ तक ये वो पार करते हैं। अभी एक भाई आ रहे हैं कड़ा के ज़रिए, तो वो हम आपको दिखाते हैं कि वो किस तरह आते हैं। ये देखें नाज़रीन, जो है वो आपको ग़ुरूब आफ्ताब का खूबसूरत जो है वो नज़ारा आपको दिखाते हैं। सूरज इस वक्त ग़ुरूब हो रहा है और इंतहाई दिलकश और सुहाना मंज़र है।